अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू cooking.com। आज हम बना रहे हैं आलू मेथी। तो चलें देखते हैं हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। आलू मेथी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 4 गट्ठी मेथी के पत्ते पत्ते अलग कर इसे अच्छे से धो लिया है। 4 अदद आलूओं को मैंने दरमियाने पीसेस में कट कर लिया है। 2 अदद टमाटर मैंने काट लिए हैं। 1 अदद प्याज को स्लाइस कर लिया है। 2 खाने के चम्मच नींबू का रस लिया है। 4 से 5 हरी मिर्चों को मैंने चॉप कर लिया है। 1 खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, 1.5 चाय का चम्मच लाल मिर्च, 1 चाय का चम्मच सफ़ेद ज़ीरा, 1 चाय का चम्मच हल्दी पाउडर और 1.5 चाय का चम्मच मैंने नमक लिया है। तो सबसे पहले हम एक पैन में डाल देंगे ऑयल। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा इसमें सफ़ेद ज़ीरा ऐड कर देंगे और इसमें प्याज भी डाल देंगे। अब प्याज को हम गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाना मत भूलें ताकि मेरी डेली आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो प्याज हमारा फ्राई हो चुका है, इसमें हरी मिर्चें डाल देंगे, साथ ही अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इसे तकरीबन 1 से 1.5 मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे ताकि इसकी कचाहट अच्छे से दूर हो जाए। अब हम इसमें कटे हुए टमाटर डाल देंगे और टमाटर को हम अच्छे से भून लेंगे। हमें इसे इतना भूनना है कि जो टमाटर हैं वो अच्छे से गल जाएं। टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक शामिल कर देंगे। अब इन मसालों को अच्छे से भूनेंगे। तो मसाला भुन चुका है, इसमें कटे हुए आलू डाल देंगे और आलू को हम 3 से 4 मिनट के लिए मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे। जब आलू भुन जाएं तो इसे ढककर 10 मिनट के लिए दम पर रख दें। तो यहाँ 10 मिनट हो चुके हैं और आलू हमारे हाफ कुक हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर मेथी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, आलू मेथी अपने ही पानी में अच्छे से पक जाएंगे। अब इसे कवर कर मज़ीद 10 मिनट के लिए दम पर रख देंगे। तो यहाँ 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें नींबू का रस डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू भी हमारे अच्छे से गल चुके हैं। तो लीजिए, मज़ेदार आलू मेथी तैयार है। आप इसे गरम गरम चपातियों के साथ सर्व करें। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।